विश्व पर्यटन स्थल खजुराहो की पुरानी मूर्तियों में से एक मूर्ति कनाडा के प्रधानमंत्री स्टीफन हार्पर ने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के दौरान भेंट की। आपको बता दें, विदेश मंत्रालय की ओर से ट्विटर पर जारी एक संदेश में कहा गया कि 12वीं सदी की इस मूर्ति को 1970 की यूनेस्को संधि के तहत वापस किया गया है। बताया जा रहा है कि मोदी को भेंट की गई पैरट लेडी के तौर पर चर्चित ये मूर्ति लगभग 900 साल पुरानी है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बलुआ पत्थर से बनी खजुराहो की इस मूर्ति को ग्रहण किया। यूनेस्को के संरक्षित स्मारकों में शामिल खजुराहो की इस मूर्ति में एक नर्तकी को दर्शाया गया है, जिसकी पीठ पर एक तोता बैठा हुआ है। वहीं इसके बदले में मोदी ने हार्पर को एक मिनिएचर पेंटिंग उपहार में दी, जिसमें गुरु नानक अपने शिष्यों के साथ है। जानकारी के लिए बता दें कि इस मूर्ति को कनाडा में 2011 में देखा गया था। इस पर मालिकाना हक का दावा करने वाले व्यक्ति के पास इससे संबंधित पर्याप्त दस्तावेज नहीं होने के कारण इसे जब्त कर लिया गया। बताते चले कि भारत में पुरातत्व सर्वेक्षकों का एक दल पहले भी इस मूर्ति की जांच करने और उसकी वापसी पर विचार करने के लिए कनाडा गया था। नेक्स्ट 9 न्यूज के लिए चीनू की रिपोर्ट।